देखो भाई, जब किसी गवर्नमेंट एग्जाम में टाइम एंड डिस्टेंस से इस टाइप का क्वेश्चन पूछे तो इसको हम कैसे 5 सेकंड के अंदर सॉल्व करते हैं। यदि ट्रिक पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक, देखो क्या दिया करा, एक व्यक्ति बिना रुके एक निश्चित दूरी 42 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करता है तथा समान दूरी को रुक रुक कर 28 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करता है, तो बताइए वह प्रत्येक घंटे में कितने मिनट के लिए रुकता है। तो ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करेंगे भाई, जो दोनों स्पीड है, इस दोनों स्पीड का हम क्या लेंगे, अंतर लेंगे, दोनों स्पीड का गैपिंग लेंगे। अगर 42 में से 28 घटाएंगे तो कितना बचेगा भाई, 14। हम लिखेंगे 14, और जो बड़ी वाली स्पीड रहेगी उसको लिखेंगे 42 है भाई, 28 से बड़ा 42 है तो हम लिखेंगे 42, और मिनट में इसको चेंज करने के लिए हम 60 का गुणा कर देंगे। तो क्या निकल कर भाई, 14 तिया 42, और 3 से काटेंगे कितनी बार जाएगा भाई, 20 बार। तो क्या निकल कर आया भाई, 20 मिनट प्रति आवर्स। इसका मतलब कि एक घंटे में कितने मिनट के लिए रुकती है भाई, 20 मिनट के लिए।